أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیز طلبہ جس طریقے سے آپ لوگوں کو علم ہے کہ ادارہ جات کو کرونا کی دوسری لہر کی وجہ سے بند کر دیا گیا ہے اس وجہ سے آپ لوگ اب کالج نہیں آ سکیں گے لیکن آپ لوگوں کا تعلیمی سلسلے میں کوئی رکاوٹ نہ آئے تو اس کے لیے دوبارہ پھر آن لائن کلاسز کا اجرا کیا گیا ہے پرانے جو طلبہ ہیں جو ڈی کام پارٹ 2 یا آئی کام پارٹ 2 اور بی کام پارٹ 2 تو اس طریقہ تدریس سے بخوبی واقف ہیں انہیں بہتر طور پر پتہ ہے کہ ہم کس طریقے سے اس طریقہ کار کو استعمال کرتے ہیں لیکن بہت سارے طلبہ ہمارے پاس نئے ہیں جس میں ہمارے پاس ڈی کام پارٹ 1 آئی کام پارٹ 1 اور بی کام پارٹ 1 کے طلبہ شامل ہیں بیٹا جتنے بھی انڈر گریجویٹ کورسز کے طلبہ ہیں ان کے لحاظ سے بھی یہ ایک نئی بات ہے تو اسی وجہ سے آپ لوگوں کا یہ جو پہلا ہی ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ چیز سمجھانے کے لیے ہے کہ آپ نے یہ آن لائن کلاسز کس طریقے سے آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے تو عزیز طلبہ آپ کے جو کلاسز ہوں گی اس کے اندر سب سے پہلی جو بات ہے وہ ہے آپ کی زوم میٹنگز کا آپ لوگوں کو ارینج کیا جائے گا زوم میٹنگز کے لحاظ سے آپ لوگوں کے مختلف جو واٹس ایپ گروپ ہیں وہ بنا دیے گئے ہیں تو جس طریقے سے یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تو اس طریقے سے یہ آپ کے پاس ہے ایک آپ کے پاس ہے کہ تو جب بھی آپ نے لوگوں کو تو کوئی بھی آپ کے پاس کوئی بھی چیز شیئر یہ اسکرین آپ کو نظر آ رہی ہوگی تو اب آپ کے پاس جو نظر آ رہی ہے تو آپ کا جو واٹس ایپ ہے اس کے اندر آپ کا جو گروپ ہے مثلا ڈی کام پارٹ 2 والے ہیں یا ڈی کام پارٹ 1 والے ہیں یا انڈر گریجویٹ کورسز والے ہیں تو یہاں پہ یہاں ڈی کام پارٹ 1 شارٹ ہینڈ والے ہیں تو یہاں پہ عزیز طلبہ آپ لوگوں کے مختلف واٹس ایپ گروپ بنا دیے گئے ہیں جس میں آپ تمام لوگوں کو انویٹیشن سینڈ کی گئی تھی اور آپ لوگوں نے جوائن کر لیا ہوگا اگر کوئی بھی بچہ رہ گیا ہوگا وہ کیا کر سکتا ہے انویٹیشنز کے ذریعے یا پھر کال کر کے اس گروپ کے اندر شامل ہو سکتا ہے تو جب بھی آپ کا لیکچر ہوگا تو آپ لوگوں کو یہاں سے آپ لوگوں کو جس طریقے سے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک میسیج دیا گیا ہے یہاں پر آپ کی ایک میٹنگ شیڈول ہے زوم کی اور اس آپ نے کیا کرنا ہے اس میٹنگ کے اوپر کلک کریں گے تو آپ نے جو زوم پہلے سے انسٹال کیا ہوا ہے تو آپ کیا کریں گے وہاں پر آپ کی جو زوم میٹنگز ہیں وہ آپ اس کو جوائن کر لیں گے تو جب آپ کوئی بھی زوم میٹنگ جوائن کریں گے تو اس کے بعد اگلا کام کیا ہوگا کہ بہت سر آپ وہاں پہ زوم میٹنگ کے اندر جب آپ نے کوئی بھی سوال جواب کا سلسلہ ہے وہ بھی آپ بہتر طور پر کر سکتے ہیں تو زوم کو انسٹال کرنے کا طریقہ کار اور اس کو استعمال کا طریقہ کار یہ آپ کے جو بھی طلبہ ہیں چاہے آپ کے پاس انڈر گریجویٹ پروگرام کے ہیں یا پھر آپ کے پاس انٹر کلاسز کے ہیں ان سب کے لیے ایک چینل یوٹیوب ہے اس کے اوپر پہلے سے شامل کر دیے گئے ہیں تو اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چینل کون سا ہے اور وہاں پہ آپ کے پاس کیا ہے تو یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں یوٹیوب کا چینل پہلے سے ہی اوپن ہے تو یہ ہم دوبارہ آپ کو تھوڑا سا گائیڈ بھی کر دیتے ہیں تو یہاں پہ ہمارے پاس اصل میں کیا ہے آپ نے یوٹیوب کے اوپر جانا ہے تو سب سے پہلے آپ نے یہاں پر لکھیں گے کہ youtube.com تو یہاں پہ آپ نے یوٹیوب کو اوپن کر لیں گے تو یہاں پہ اب ہمارے پاس ہمیں اپنا چینل کو سرچ کرنا ہے جو آپ لوگوں کو چاہیے تو یہاں پہ ہمارے پاس کیا ہے کہ جو آپ کے پاس ہمارے پاس جو ہے GCCKWL تو یہاں پہ آپ کے پاس کیا ہے گورنمنٹ کالج آف کامرس کھانے وال یہاں پہ آپ کے پاس جو چینل ہے ورچوئل کمپیوٹر اینڈ کامرس تو یہاں پہ تھوڑے سپیلنگ کا تھوڑا سا خیال رکھیے گا یہاں پہ کامرس ایجوکیشن تو جیسے آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کو سرچ کے رزلٹ نظر آئیں گے اور یہاں پہ آپ کو یہ اس طریقے سے ایک چینل نظر آئے گا تو آپ نے کیا کرنا ہے GCCKWL آن لائن کمپیوٹر اینڈ کامرس ایجوکیشن کے اوپر کلک کر دینا ہے اب اس کا نام تھوڑا سا ورچوئل ایجوکیشن کے لحاظ سے کر دیا گیا ہے تھوڑا سا نام تبدیل کر دیا گیا ہے تو وہاں پر آپ کو نظر آئے گا اب ہم کیا کریں گے یہاں پہ آپ لوگوں کے جتنے بھی لیکچرز ہیں وہ یہاں پہ پڑے ہوں گے تو آپ یہاں سے ویڈیو کی لسٹ میں سے
आप उसे देख सकते हैं। तो वीडियोस के ऊपर क्लिक करेंगे, आपकी जितनी वीडियोस यहाँ पे अपलोड की गई होंगी तमाम साझा की, तो वो आपको नजर आएंगी। तो अभी हमने क्या करना है, ये देखना है कि Zoom को किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं और किस तरीके से, तो उसके लिए ये हमारे पास एक वीडियो यहाँ पर पहले से शामिल की गई है। तो आप क्या करेंगे, इसी के मुताबिक अपने कंप्यूटर के ऊपर Zoom इंस्टॉल कर लेंगे, और जैसे ही आप जो आपको WhatsApp के जरिए लिंक दिया गया होगा उस पर क्लिक करेंगे, तो आपके Zoom के अंदर आपसे मीटिंग के अंदर लिंक हो जाएंगे। लेकिन एक चीज का ख्याल रखना है कि यहाँ पर आपके पास है, जो आपके जो वीडियो है वो आपने ऑन रखनी है, लेकिन माइक्स को ऑफ रखना है ताकि लेक्चर के दौरान कोई डिस्टॉर्शन ना हो। तो ये थी मेन बात जिसके बारे में आपको बताना था। तो यहाँ पे आपके पास मजीद आपके पास प्ले लिस्ट होंगी, तो प्ले लिस्ट जो होंगी वो मुख्तलिफ कैटेगरीज के अंदर डिवाइड की होंगी। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, आपके पास बिजनेस आईटी 1 के लेक्चर्स होंगे, 2nd के हैं, या फिर आपके पास कोई भी होंगे, तो उसके लिहाज से आपके पास है यहाँ पर आपके नजर आ रही होंगे। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर आपके पास वो लिस्ट नजर आ रही होंगी, तो आप क्या कर सकते हैं उसके लिहाज से आप जो भी आप उसे प्ले करना चाह रहे हैं तो उसके लिहाज से आप प्ले कर सकते हैं। तो इस तरीके से बेटा वो जो आपके हैं डी कॉम पार्ट 1, डी कॉम पार्ट 2 तमाम क्लासेस के लेक्चर जो होंगे वो अलग-अलग शेयर कर दिए जाएंगे, जिससे आप मुस्तफीद हो सकते हैं बेटा। तो यही आपका पहला काम है कि आपने Zoom मीटिंग को इंस्टॉल करना है, और वहां से आपने बाकी चीजें हैं वो आपने वहां पर करनी है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपके पास क्या होगा, ये आपकी जो प्लेलिस्ट है उसके लिहाज से आएगी। तो उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, अपनी मर्जी से जो भी आपने लेक्चर्स वगैरह देखने हैं वो हम देख सकते हैं। तो उम्मीद है ये बात आपको समझ आ गई होगी। दूसरी बात जो आप लोगों के साथ करनी है वो ये है कि आप लोगों के जो लेक्चर्स हैं वो जब भेज दिए जाएंगे, तो उसके बाद आपको एक आपके पास हो सकता है कि आप लेक्चर अटेंड ना कर सकें, लेकिन कोशिश आपकी जो अटेंडेंस है वो आपके Zoom मीटिंग के जरिए ही मार्क की जाएगी। लेकिन अगर कोई तालिबिलम वहां पर क्लास को अटेंड करने से महरूम रह जाता है, तो उस आदमी की सहूलत के लिए, उस बच्चे की सहूलत के लिए हमने एक अल्टरनेटिव तरीकाकार भी देखा है कि हम अपने लेक्चर्स को रिकॉर्ड करके यूट्यूब चैनल्स के ऊपर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो यही चैनल जो अभी हमने बात की थी, तो इसके ऊपर वो आपके सारे लेक्चर्स पड़े होंगे, GCC KWL वर्चुअल कॉमर्स कंप्यूटर एंड कॉमर्स एजुकेशन, या फिर आपने GCC KWL ऑनलाइन कंप्यूटर एंड कॉमर्स एजुकेशन के लिहाज से सर्च कर लेंगे, तो ये आपको वहां पर मिल जाएगा। तो उसको आपने सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, ताकि आपको कोई भी वीडियो जो है आपको वहां पर फौरी तौर पे उस वीडियो के बारे में इतला आपको मिले। मसलन हमारे पास क्या है कि हम यहाँ पे YouTube ओपन करते हैं, तो यहाँ पे आपके पास क्या है, यहाँ पे अगर आपने कोई भी आपके पास क्या है GCC KWL हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, तो आपके पास ये आ गया। अब आपके पास कोई भी वीडियो है तो आपने उस वीडियो के ऊपर आपको ये इस तरीके से रिजल्ट्स नजर आएंगे। तो यहाँ पे ये आपके रिजल्ट्स हैं, बाकी जो हैं वो कुछ और भी रिजल्ट्स आते रहते हैं, तो उसके लिहाज से हो सकता है कि कहीं पर वो नाम के अंदर KWL आ रहा हो या GCC आ रहा हो। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमने वीडियो देखनी है उसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो इस तरीके से आपको क्या होगा, वो लेक्चर्स आपको वो जो पहले आपकी मीटिंग के अंदर था वो आपको वहां पर आ जाएगा। तो ये एक पुराना लेक्चर्स है जिसमें आपके इसके बारे में बात की गई थी, मीटिंग्स वगैरह के बारे में। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, आप लोग मुख्तलिफ चीजें आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास दोबारा स्क्रीन को शेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, ये आपके पास चैनल है, चैनल के ऊपर आपने क्या करना है, जब भी आपके पास आपने सर्च किया, सर्च रिजल्ट आए, तो इसके अंदर आपने क्या किया, यहाँ पर जाएंगे और चैनल को लाजमी तौर पर आप ओपन करके आपने क्या करना है, सब्सक्राइब करना है।
और अपने जो भी क्वेश्चंस हैं वो कमेंट्स करेंगे ताकि वो प्रॉपरली आप लोगों तक पहुंचे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाजमी तौर पर पसंद करें। अगर किसी भी चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करने से आपके पास क्या होगा, ये जो है आपके पास क्या है, नोटिफिकेशन जो है वो आपको फौरी तौर पर मिलेंगे कि आया कोई वीडियो अपडेट की गई है। तो आपने ये लाजमी तौर पर काम करना है कि आपने सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तमाम सब्जेक्ट्स, तमाम तुलबा, तमाम क्लासेस के तुलबा यहाँ पर उसके लिहाज से उनको जो तमाम लेक्चर्स होंगे वो मुयस्सर होंगे और उनको वो किसी भी वक्त देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग Zoom इंस्टॉल करेंगे और Zoom इंस्टॉल करने के साथ साथ आपने जो बाकी हमें मजीद चाहिए, दूसरी चीज़ जो हमें चाहिए वो आपके पास ये है कि आप लोगों ने अपने आप को तैयार करना है और यहाँ पे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आप लोगों को वीडियोस वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहे। तो ये वीडियोस के बारे में लिंक जो है वो आपको यूट्यूब, व्हाट्सएप के जो आपका ग्रुप्स हैं और आपके उसके जरिए भी भेजे जा सकते हैं, भेजे जाएंगे, आप वहाँ से भी इनसे मुस्तफीद हो सकते हैं। इसी दुआ के साथ कि आप और हम सब, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत करे, तो आप लोग हम अपने काम के ऊपर तवज्जो देंगे और इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द अगले लेक्चर के साथ आपके साथ हम एजुकेशन का सिलसिला स्टार्ट करेंगे। और ये नहीं समझना कि अब छुट्टियां हो गई हैं तो इन छुट्टियों को हमने एंजॉय करना है। इन छुट्टियों के अंदर हमने ज्यादा से ज्यादा जितना सीख सकते हैं वो सीखेंगे और कोशिश करें कि बगैर जरूरत के बाहर ना निकल सकें। इसलिए कि दूसरी लहर के अंदर आप लोग फिगर्स देख रहे होंगे कि ज्यादा लोग बीमार हो रहे हैं, इसी वजह से घर में रहें, बगैर जरूरत के बाहर ना निकलें और मेन अपना सारा ध्यान अपनी पढ़ाई के ऊपर दें। जब आप अपने लेक्चर्स को देखेंगे, उसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपके पास टाइम ही नहीं होगा कि आप बाहर निकलें, लेकिन आपका ये फ्यूचर के अंदर फायदा ये होगा कि आप लोगों की वो चीजें कवर हो गई होंगी और आपको वो अच्छे तरीके से तैयार होंगी। तो आपके असाज़ा और आपका अदारा इसी चीज के लिए कोशिश है कि आप लोगों को बेहतर तौर पर तालीम इस पैनडिक, ये जो आपके पास है सिचुएशन है, इसके अंदर भी आपको फ्राहम की जाए। तो अल्लाह ताला से मदद की दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी और आपकी मदद करे ताकि हम इलम हासिल कर सकें। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।